बर्तन बड़ खबर पानीपाग नहीं बड़ सूचना आज बढ़ तापमात्रा आसंता काली राज्य में प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी एसबू जिला को सतर्क सूचना जारी कला पानीपाग विभाग शीत उभयब राज्य में पुणी हेब प्रबल वर्षा। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति और आपन देखुछंती नरसिमा क्रिएशंस बजार याकु नै कोन रहिछि डिटेल्स इन्फॉर्मेशन आज वीडियो रे आपण माने जानि परिबे। तबे आपण माने जानिबा पई वीडियो को गोटे लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर संग साथी मन को वीडियो को शेयर करनियतु। जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछंती पूर्वरु केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करनाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखे आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तबे राज्य रे पुणी हेबो प्रबल वर्षा पश्चिमा झड़ प्रभाव में राज्य में आसंता काली वर्षा हेब। उत्तर अभ्यंतरण ओडिशा रे घड़घड़ी सह वर्षा बनाई पूर्वानुमान करिछि भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र। तेबे आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु सूचना अनुसार आसंता काली बालेश्वर भद्रक मयूरभंज केन्दुझर सुंदरगढ़ और झारसुगुड़ा जिले में प्रबल वर्षा होबार संभावना रही। सेपरी किछि जिले में कुआपथर वर्षा सह वज्रपातर आशंका थिबारु सतर्क कराई दिया जायछि। तेबे आज पुणी गायब हो शीत वर्षा बढ़िबो स्वाभाविक ठारू 3 ରୁ 4 डिग्री पर्यंत रातिर तापमात्रा वृद्धि पाइब बोली आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु कहा जायछि। तेबे आसंता काली पश्चिमा झड़ प्रभाव आसंता काली बढ़िबो रातिर तापमात्रा शीत गायब हो राज्य में 3 ରୁ 4 डिग्री जाए रातिर तापमात्रा वृद्धिर संभावना। आज बढ़िबो रातिर तापमात्रा गत 24 घंटे राज्यर समस्त अंचल में पाग मुख्यतः सुखिला रही। तेबे कंधमाल मालकानगिरी जगतसिंहपुर गंजाम पुरी और कलाहांडी जिला आदि जिलार किछि अंचल में हालकारु मध्यम धरणर वर्षा होता बेले कोरापुट किछि स्थान में घन कुहुड़ी देखा मिलता। उत्तर अभ्यंतरण ओडिशा समेत दक्षिण अभ्यंतरण ओडिशार किछि अंचल उत्तर उपकूल ओडिशार अधिकांश स्थान और दक्षिण ओडिशार केतेक अंचल में रातिर तापमात्रा ह्रास पाइछि फल राज्य में शीत बढ़ी। आउ 3 दिन भितर राज्यर तापमात्रा 4 डिग्री जाए वृद्धि पाइबा सहित शीत कमियो बोली आंचलिक पानीपाग विभाग केन्द्र पक्षरु कहुଯାଇଛି। सेपरी गत 24 घंटे उत्तर अभ्यंतरण ओडिशार अधिकांश स्थान दक्षिण अभ्यंतरण ओडिशार किछि स्थान में रातिर तापमात्रा सर्वनिम्न तापमात्रा स्वाभाविक ठारू कम रही। तेबे गत 24 घंटे राज्यर सर्वनिम्न तापमात्रा फुलबाणी ठारे 8 डिग्री रेकर्ड होता बेले टिटलागढ़ ठारे सर्वाधिक 31.2 डिग्री रेकर्ड होइछे। आसंता 3 दिन पर्यंत राज्यर तापमात्रा रे विशेष परिवर्तन संभावना नहीं। तेबे आसंता 24 घंटा मध्य राजधानी भुवनेश्वर समेत आखपाख अंचल पाग आंशिक मेघुआ रहिबो। सकाळु सकाळु किछि स्थान रे पाग कुहुड़िया रहिबो। सर्वनिम्न तापमात्रा 14 डिग्री और सर्वाधिक 29 डिग्री मध्य रहिबो बोली केन्द्र पक्षरु कहा जायछि। तेबे एथला वर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना जहाँकि पानीपागर ताजा लाटेस्ट अपडेट रिपोर्ट आपण माने समस्ते जानि रखिबा निहाती दरकार थिला। तेबे आगु याकु नहीं अधिक डिटेल्स इन्फॉर्मेशन पई आम चैनल सहित जोड़ी रहंतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखाबो आगामी एक नुआ वीडियो रे। से पर्यंत थैंक यू टेक केयर जय जगन्नाथ जय भारत।